आइए दोस्तों, तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। और इस वीडियो में मैं क्वेश्चंस लेकर आया हूँ आपके लिए ट्रायलस एंड क्रिसिडा के। बहुत ही अच्छा वर्क है ट्रायलस एंड क्रिसिडा। तो इसके जो एमसीक्यूज हैं वो आप एक बार पढ़ लीजिए, ताकि यदि कोई क्वेश्चन इससे पूछा जाए तो आप वो क्वेश्चंस कर सकें। तो आइए सीधे चलते हैं वीडियो की ओर। Troilus and Cressida is set in Sparta, Venice, Troy, Athens. The correct answer is C, Troy. The war is the result of the murder of the king of Sparta by a Trojan, the theft of Helen by Paris, a duel between Hector and Achilles, the marriage of Troilus and Cressida. The correct answer is B, the theft of Helen by Paris. Pandarus is Cressida's father, brother, uncle, lover. जो पेंडारस है दोस्तों वो क्रिसिडा का अंकल है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्रिसिडा's father is a Trojan prince who died in the war, a Trojan priest who betrayed his city, a Greek commander who married a Trojan, Agamemnon. तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है बी, a Trojan priest who betrays his city. क्रिसिडा के जो पिता हैं दोस्तों वो एक Trojan priest हैं, जिन्होंने अपनी सिटी को, अपने शहर को छोड़ दिया है। The Greek general is, Greek general कौन है इस प्ले में? Ulysses, Nestor, Achilles, Agamemnon. The correct answer is D, Agamemnon. The challenge to single combat is issued by, the challenge, जो चैलेंज दिया गया टू सिंगल कॉम्बैट, वन टू वन कॉम्बैट का, इज इशूड बाय, वो किसने किया था? हेक्टर, एकिलस, यूलिसिस, क्रिसिडा। द करेक्ट आंसर इज ए, हेक्टर। यूलिसिस ब्लेम्स द ट्रबल इन द ग्रीक कैंप ऑन Calchas' desire to be reunited with his daughter, Agamemnon's poor leadership, Achilles' refusal to fight, fear of the Trojans. The correct answer is C, Achilles' refusal to fight. The sons of Priam have a long argument over whether Troilus should be allowed to marry Cressida, whether or not Helen should be returned to the Greeks, which one of them will become king when Priam dies, which one of them will meet Achilles in single combat. The correct answer is B, whether or not Helen should be returned to the Greeks. Achilles' best friend and lover is, ये जो प्ले है दोस्तों इसमें जो Achilles है उसका best friend और lover कौन है? Ulysses, Patroclus,
ट्रायलस डियोमडस। द करेक्ट आंसर इज बी पेट्रोकलस। Thersites is a Trojan prince, a Greek commander, a god, a Greek slave. The correct answer is D, a Greek slave. Which Greek is chosen to fight Hector? Hector से लड़ने के लिए किस ग्रीक को चुना जाता है? डियोमडेस, एजेक, एकिलस, यूलिसिस। द करेक्ट आंसर इज बी एजेक। दिस चॉइस इज एन इंसल्ट टू। यह जो चॉइस थी यह एक इंसल्ट थी। देखिए फिर से समझिए, यहां से रिलेटेड है। विच ग्रीक इज चूजन टू फाइट हेक्टर? एजेक को चुना गया हेक्टर से लड़ाई के लिए। दिस चॉइस इज एन इंसल्ट टू एकिलस, एजेक, हेक्टर, ट्रायलस। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों डी ट्रायलस। थैंक्स टू द वर्क ऑफ पेंडारस, ट्रायलस एंड क्रिसिडा are able to get married, escape from Troy, have a child, sleep together. The correct answer is D, sleep together.
His choice is an insult to, यह जो choice थी यह एक insult थी किसके लिए, Achilles के लिए, Ajax के लिए, Hector के लिए, Troilus के लिए. करेक्ट आंसर है ए, Achilles के लिए. Thanks to the work of Pandarus, Troilus and Cressida are able to get married, escape from Troy, have a child, sleep together. The correct answer is D, sleep together. The Greeks and Trojans agree to exchange. Greeks और जो Trojans थे वो राजी हो गए. Hector for Achilles, Antenor for Troilus, Antenor for Cressida, Paris for Cressida. The correct answer is C, Antenor for Cressida. Cressida is led to the Greek camp by Ulysses, Aeneas, her father, Diomedes. The correct answer is D, Diomedes. Question एक बार फिर से समझ लीजिए. Cressida is led to the Greek camp by Cressida को Greek camp तक ले जाया गया किसके द्वारा, डियोमेडेस के द्वारा. When she arrives, the Greeks commanders, जब वह वहां पहुंचती है तब जो ग्रीक कमांडर्स थे, kiss her in greeting, throw her in prison, kill her, ignore her. The correct answer is A, kiss her in greeting. उसका किसके साथ वेलकम करते हैं अपने कैंप में. द ड्यूल बिटवीन हेक्टर एंड Ajax एंड्स विद, जो द्वंद था हेक्टर और Ajax के बीच वो समाप्त होता है, ड्रॉ हो जाता है. हेक्टर किलिंग Ajax, हेक्टर मार देता है Ajax को. Ajax किलिंग हेक्टर, Ajax मार देता है हेक्टर को. Achilles स्टैबिंग हेक्टर इन द बैक, Achilles स्टैप कर देता है हेक्टर को इन द बैक, बैक में. द करेक्ट आंसर इज ए, ये जो ड्यूअल था ये ड्रॉ हो जाता है दोस्तों. आफ्टर द ड्यूअल Troilus इज लेड टू Cressida's टेंट बाय, ड्यूअल के बाद Troilus को ले जाया गया Cressida के टेंट पर किसके द्वारा. Their sides, Ulysses, Hector, Pandarus. The correct answer is B, by Ulysses. At Cressida's tent, Troilus. Cressida ke tent mein Troilus goes in to sleep with her, watches her cry, sees her agree to become Diomedes' lover, sees her agree to become Achilles' lover. The correct answer is C, sees her agree to become Diomedes' lover. At Cressida's tent, Cressida ke tent mein Troilus sees, वह देखता है her ki वह agree ho gayi hai to become, hone ke liye Diomedes lover, कि वह Diomedes की lover बनने के लिए तैयार है. The next day Achilles at first refuses to fight because, अगले दिन Achilles जो है वो fight करने से refuse कर देता है, मना कर देता है. उसका कारण क्या है,
इन लव विद ए ट्रोजन प्रिंसेस, क्योंकि वह प्रेम में है एक ट्रोजन प्रिंसेस के साथ। एंड सी आस्क हिम नॉट टू फाइट, और उसने कहा है कि आप युद्ध ना करें। ही इज स्टिल एंग्री एट बींग पास्ड ओवर फॉर एजेक। ही इज वार्न्ड नॉट टू फाइट बाय देयर साइड्स। ही इज अफ्रेड ऑफ हेक्टर। द करेक्ट आंसर इज ए, बिकॉज ही इज इन लव विद ए ट्रोजन प्रिंसेस। एकिलस जो है वो ट्रोजन प्रिंसेस के साथ प्रेम में होता है, इसीलिए वह युद्ध करने से, फाइट करने से मना कर देता है, क्योंकि उसकी बिलव ने, प्रिंसेस ने उसको मना किया था कि आप युद्ध ना लड़ें। इन ट्रॉय हेक्टर इज अर्ज्ड नॉट टू फाइट बाय। इन ट्रॉय, ट्रॉय में हेक्टर इज अर्ज्ड नॉट टू फाइट। हेक्टर को युद्ध लड़ने से मना कर किया गया, प्रार्थना की गई कि आप युद्ध ना लड़ें। हिज वाइफ, उसकी वाइफ ने, जिसका नाम है एंड्रोमैक, ट्रायलस ने, हेलन ने, द गॉड्स, देवी देवताओं ने। जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है ए, हिज वाइफ, उसकी पत्नी एंड्रोमैक ने। एंड्रोमैक उससे प्रार्थना करती है कि आप युद्ध ना करें। इन रेस्पॉन्स टू दीज वार्निंग्स हेक्टर वियर्स एक्स्ट्रा आर्मर, ज़्यादा शस्त्र ले जाता है टू द फील्ड, युद्ध के मैदान में। डिसमिसेस देम, सब कुछ मना करता है, एंड सेज दैट ही विल फाइट एनीवे, वे किसी भी प्रकार से युद्ध लड़ेगा। स्टेज इन द सिटी दैट डे, वह शहर में ही रुक जाता है उस दिन। डिफेक्ट्स टू द ग्रीक्स, वह ग्रीक्स लोगों को, जो उनकी दूरियां हैं, उनकी कमियां हैं, डिफेक्ट्स हैं, उनको तलाशता है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी, डिसमिसेस देम, उन सभी बातों को नकारता है, एंड सेज, और कहता है दैट ही विल फाइट एनीवे, कोई बात नहीं, वह सभी प्रकार से युद्ध के लिए तैयार है। ऑन द फील्ड ऑफ द बैटल एट फर्स्ट द ग्रीक्स ड्राइव द ट्रोजन्स बैक टू द सिटी वॉल्स। ट्रायलस किल्स डियोमडेस, डियोमडेस किल्स ट्रायलस। द ट्रोजन्स ड्राइव द ग्रीक्स बैक टुवर्ड देयर शिप्स। द करेक्ट आंसर इज डी, द ट्रोजन्स ड्राइव द ग्रीक्स बैक towards their ships. Achilles enters the battle when, जब Achilles की एंट्री होती है बैटल में, वो समय क्या है? He hears that, वह सुनता है कि Hector is fighting for the Trojans, कि Hector जो है वो Trojans की तरफ से लड़ रहा है। He is ordered to by Agamemnon, कि उसको ऑर्डर दिया गया कि वो, ही इज ऑर्डर्ड टू बाय एगामेमनॉन, दोस्तों यहाँ पर ये मिस्टेक होगा, इसमें थोड़ा सा बाय होगा ये। नेक्स्ट ऑप्शन है पेट्रोक्लस डेड बॉडी इज ब्रॉट टू हिम, जो पेट्रोक्लस की डेड बॉडी है वह उसके लिए लाई जाती है। क्रिसिडा begs him to, देखिए क्वेश्चन है, एकिलस एंटर्स, जब एकिलस एंटर्स होता है, प्रवेश करता है युद्ध में, बैटल में, वेन, उस समय क्या था, स्थिति क्या थी? तो जो स्थिति थी, पेट्रोक्लस डेड बॉडी इज ब्रॉट टू, सबसे पहले पेट्रोक्लस की जो डेड बॉडी है वो उसके सामने लाई जाती है। करेक्ट आंसर है दोस्तों सी, When they meet in battle, जब वे मिलते हैं इस युद्ध में, Achilles kills Hector in single combat, Achilles जो है वो Hector को मार देता है सिंगल, पहली ही कॉम्बैट में।
हाथापाई में एकिलस एंड हिज मैन किल एन अनआर्म्ड हेक्टर, एकिलस और उसके साथी निहत्ते हेक्टर को मार देते हैं। हेक्टर किल्स एकिलस इन सिंगल कॉम्बैट, हेक्टर जो है वो पहले ही हाथापाई में एकिलस को मार देता है। दियर ड्यूअल एंड्स इन ए ड्रा, उनकी जो लड़ाई है उसका कोई भी रिजल्ट नहीं निकलता और वह द्वंद्व जो है वो ड्रा हो जाता है। तो दोस्तों जो करेक्ट आंसर है वो है बी, एकिलस एंड हिज मैन, एकिलस और उसके कुछ साथी जो निहत्ता हेक्टर है उसको मार देते हैं, किल कर देते हैं। दोस्तों करेक्ट आंसर इज बी। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आपसे कहना चाहूँगा, यदि आप इन प्लेस की समरी चाहते हैं जिससे आपको ये प्लेस समझ में आ जाए, तो प्लीज़ मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके आप बताएं ताकि मैं इन प्लेस की एक 20 से 25 मिनट की एक वीडियो आपको दे दूं जिसमें सभी इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स आपके लर्न आपको हो जाएं और आपको स्टोरी भी इसकी समझ में आ जाए। तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए क्या आप ऐसा चाहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू सो मच। लगातार प्रयास करते रहिए और स्टडी करते रहिए जिससे आपकी सफलता आपको ज़रूर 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 प्राप्त।